अस्सलाम वालेकुम। इजी कुकिंग बाय नुसरत में सबको खुशामदीद। और बन रही है जैपनीज़ रेसिपी, जैपनीज़ चिकन, जो कि है ब्रेस्ट पीस में बोनलेस। तो इसको हैमर से फ्लैट कर लिया है, इसके मसल तोड़ दिए हैं। ये एक ब्रेस्ट पीस है। ब्लैक पेपर, वाइट पेपर, 3 थाइम, ड्राई मसाला, मिक्स हर्ब, पेपरिका, मस्टर्ड पाउडर, मिक्स हर्ब, ब्लैक पेपर, पेपरिका, वाइट पेपर एंड सॉल्ट, चिकन पाउडर। तो सब इस पे मैंने लगा दिया है मसाला, ड्राई हर्ब्स ब्रेस्ट पीस पे। ओवरनाइट ये मैरिनेट होगा और कल शाम को इसको मैं ग्रिल करूँगी और फिर इसको मैं ब्रेड क्रम्स बटर में फ्राई करूँगी और मिल्क ऐड करूँगी और यही मसाला मिक्स मैं उसमें ऐड करूँगी और फिर इसकी मैं फिलिंग करूँगी और इसको पैक करके और फिर इसको बेक करूँगी 40-30 मिनट में इसको बेक करूँगी और ये रेडी हो जाएगा जैपनीज़ रेसिपी। ओवरनाइट मैरिनेट टाइम एंड Japanese रेसिपी, क्विक एंड इजी। एंड अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं पार्ट 2 में।